अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे ओला का गेमिंग हेडसेट को। इसका जो मॉडल नंबर है टाइटन X7 है। ब्लैक कलर में ये आता है और इसके अंदर 1 LED लाइट मिल रही है जो कि रेड कलर की है। 6000 की प्राइस टैग में आपको ये मिल जाएगा। अगर पूरी वीडियो देखने के बाद आपको अच्छा लगे और आप बाय करना चाहते हैं तो अमजद भाई का नंबर आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा होगा और उनकी शॉप का एड्रेस भी आपके स्क्रीन के सामने आ रहा होगा, तो कॉन्टैक्ट करके इसको बाय कर सकते हैं। अनबॉक्सिंग के साथ साथ इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इसके अंदर जो क्वालिटी मिल रही है, बिल्ड क्वालिटी होगी, साउंड की क्वालिटी होगी और बेस क्वालिटी कैसी मिल रही है, वो टेस्ट करके इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ इसी वीडियो में। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर तो वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब करना तो मत भूलिएगा। मेरा नाम है मोहम्मद रज़ा और आपका वेलकम हो गया टेक बॉस टीवी में। ओके दोस्तों, तो बॉक्स के फ्रंट पे मिल जाता है सबसे पहले ओला का लोगो। यहाँ पर एक गेम करैक्टर मिल जाता है, यहाँ पर मॉडल नंबर X7 टाइटन मिल जाता है और यहाँ पर QR कोड और कुछ साइट्स के लोगो मिल जाते हैं और यहाँ पर लिखा हुआ गेम ई स्पोर्ट हेडसेट। और इस साइड पे यहाँ पर दोस्तों इन्होंने दिया हुआ है कि टाइटन है और गेम ई स्पोर्ट हेडसेट का बताया हुआ और यह हेडसेट का कुछ डिज़ाइन दिखाया हुआ है और यहाँ पर ओला का वेबसाइट और नेम मिल जाता है इस साइड पे दोस्तों। ओके तो यहाँ पर दोस्तों बैक साइड पे बॉक्स के हेडफोन का डिज़ाइन मिल जाता है, ठीक है, जो कि इस टाइप का ये आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। ओके तो यहाँ पर ओला का लोगो वगैरह दिया हुआ है और यहाँ पर प्रोडक्ट का पैरामीटर वगैरह बताया हुआ है और यहाँ पर कुछ आइकन्स वगैरह दिए हुए हैं, ठीक है। प्लग इन प्ले है और ब्लैक एंड रेड कलर में आता है और इसमें मॉडल नंबर और विंडोज सपोर्टेड है, ठीक है, ये कुछ बताया हुआ और सारा जो है ना चाइनीज़ में बताया हुआ है। और इस साइड पे दोस्तों जो है वही चीज़ है, बैक साइड पे यहाँ पर जो है एक साइड जो एयर कप है उसकी पिक्चर दी हुई है, ठीक है। और यहाँ पर टाइटन का नेम मिल जाता है, गेम ई स्पोर्ट वगैरह बताया हुआ है। और इस साइड पे ओके तो बस फिर हम स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग को। दोस्तों तो यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ इनके गाइड बुक की, ठीक है। इन लोगों ने अपने गाइड बुक दी हुई है और कोई गाइड बुक है कि आप लोगों ने क्या क्या कैसे यूज़ करना है, ठीक है। अपने साउंड वगैरह का इन्होंने बताया हुआ है कि हेडफोन का जो साउंड है उसको कैसे ठीक करना है। ओके दोस्तों तो यहाँ पर कुछ इन्होंने पार्ट्स दिए हैं और यहाँ पर एक की भी दी है जो कि ये वाले पेंट्स वगैरह ओपन करेंगे, ये वाले स्क्रू, और इनकी जगह अगर तो ये आपने चेंज करना है ना तो ये आप लगा सकते हैं। इन्होंने ये एक लेदर से दिया हुआ, ये आप ओपन करेंगे इस वाले की से, कहाँ गया ये वाला, इस वाली की से ओपन करेंगे, ये वाला जो है ये वाला, ये इस वाले की से ओपन करेंगे तो ये आप चेंज करके इसकी जो लुक है उसको चेंज कर सकते हैं। मतलब कि ये स्टिकर्स वगैरह लगा के ये जो प्लास्टिक के दिए में ट्रांसपेरेंट भी हो सकते हैं ये, ठीक है। तो ये भी काफ़ी अच्छा है यार, काफ़ी अच्छी चीज़ है। ओके दोस्तों तो यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ हेडफोन के वायर की सबसे पहले, ठीक है। वायर तो दोस्तों नो डाउट काफ़ी अच्छी वायर दे रहे हैं कि ख़राब तो होने वाली नहीं है, मतलब कि काफ़ी अरसे तक चलने वाली ना वायर है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वायर मिल रही है और यहाँ पर फ़िल्टर भी मिल रहा है। ये जो फ़िल्टर होता है ना ये बहुत फिट होता है। ओके तो यहाँ पर वायर क्वालिटी तो होगी। तो यहाँ पर जो डिज़ाइन है दोस्तों सबसे पहले मैं वो दिखा देता हूँ आपको। ये आप लोग देखें जो इसका जो डिज़ाइन है कितना ऑसम दिया हुआ इन लोगों ने, और जो इनका बॉक्स था वो तो काफ़ी बिग था, मतलब कि काफ़ी बड़ा बॉक्स था, आप लोगों ने देख भी लिया होगा। लेकिन जो इसमें डिज़ाइन है ना दोस्तों वो काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन है, प्रीमियम फिनिशिंग हुई हुई है। और ये आप लोग इसके जो ये चीज़ है ये वाला पार्ट आप इसको चेंज कर सकते हैं इसके थ्रू, ठीक है। इन्होंने ये कुछ दिए हुए, ये चाइनीज़ वगैरह में दिया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर प्लास्टिक जो है ये ट्रांसपेरेंट है, वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं इसको ओपन करके। साथ में जो है एक स्क्रू ड्राइवर भी दिया हुआ है। और यहाँ पर जो है ना ये माइक है ये मूवेबल है, ये देखिए आपको ये बड़ा भी हो जाता है, ठीक है, और छोटा भी हो जाता है। मतलब कि जैसे भी आप एडजस्टमेंट करना चाहते हैं माइक की वो आप वैसे कर सकते हैं। तो ये आप लोग देख सकते हैं जो डिज़ाइन है, लुक वाइज तो ये काफ़ी ऑसम है, ठीक है दोस्तों। तो ये आप लोग देख सकते हैं
और एयर कप साइज़ तो ये आपको मैं चेक करके बताऊंगा कि ये कंफर्टेबल है या नहीं, लेकिन ये है कि लेदर कुशन दिए हुए हैं लेकिन काफ़ी अच्छे हैं और सॉफ्ट हैं। और जो बिल्ड क्वालिटी है ना दोस्तों, काफ़ी मज़बूत लग रही है, ख़राब होने वाली नहीं लग रही है, मतलब कि काफ़ी अच्छी और मज़बूत सॉलिड किस्म की ना प्लास्टिक इन्होंने दिया हुआ है। और यहाँ पर जो है हेड बैंड है वो भी काफ़ी कंफर्टेबल लग रहा है, ये तो मैं आपको चेक करके ही बता सकूँगा, ठीक है ना दोस्तों। तो फिर चलिए फिर इसको ये है कि टेस्ट करके मैं आपको मेन जो चीज़ होती है ना इसमें साउंड होता है, बेस होती है, वही मैं आपको टेस्ट करके बताता हूँ और मैं आपको रेकमेंड करता हूँ कि ये आपको लेना चाहिए हेडफोन्स या नहीं लेना चाहिए। तो फिर चलिए इसका जो है ना साउंड टेस्ट करते हैं और बेस क्वालिटी को भी टेस्ट करते हैं, और फिर मैं आपको बताता हूँ इसके जो माइक है उसको भी मैं टेस्ट करके आपको बताऊँगा कि इसके अंदर जो माइक की क्वालिटी है वो कैसी मिल रही है। तो चलिए फिर टेस्ट करते हैं इसके साउंड और बेस को और माइक को। तो दोस्तों तो मैंने इसको ऑन करके नहीं आपको दिखाया था, तो ये ऑन करें तो कुछ इस टाइप से दिखता है, ठीक है। यहाँ पर लाइट वगैरह ऑन हो जाती है, तो इस साइड पे लाइटिंग है, रेड कलर की लाइट है, ठीक है। और यहाँ पर भी है, लोगो भी यहाँ पर ग्लो करता है इस साइड पे, और माइक के साथ भी एक लाइट मिल रही है। तो कुछ इस टाइप से दिखता है लाइट जब ऑन होती है, ठीक है। जब कनेक्ट करते हैं और लाइट ऑन होती है एलईडी लाइट, तो इस टाइप से दिखता है। ओके दोस्तों, तो मैंने कनेक्ट कर लिया हेडसेट को अपने पीसी के साथ, तो ऑन भी हो गया और कुछ इस टाइप से नज़र आता है। अगर हम पहनते तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से नज़र आएगा पहनते हुए, ठीक है, हो गया। और इसकी बात कर ली जाए एयर साइज़ की, तो एयर साइज़ काफ़ी कंफर्टेबल है, पेनफुल नहीं है, और हेड बैंड भी काफ़ी कंफर्टेबल है, और एयर साइज़ के कुशन जो है ना वो भी काफ़ी सॉफ्ट हैं, ठीक है। तो चलिए फिर मैं इसका जो है ना साउंड को टेस्ट कर लेता हूँ और प्ले करके फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर जो साउंड की क्वालिटी है वो कैसी मिल रही है। तो मैं प्ले करता हूँ। ओके दोस्तों, तो साउंड जो है वो काफ़ी सॉफ्ट है, और ये जो म्यूज़िक होता है ना, ये जो मैं बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाता हूँ, इसमें जो स्टार्ट का म्यूज़िक होता है वो कानों में लगने वाला होता है। जो अच्छे हेडफोन्स होते हैं उनमें सॉफ्ट सी साउंड आती है, जो नॉर्मल होते हैं वो कानों में जाके लगते हैं, तो वॉल्यूम डाउन वगैरह करना पड़ता है। तो इसके अंदर मैंने एक सेटिंग भी की हुई है VLC में, जो कि बेस क्वालिटी को बढ़ाता है, ठीक है। वो बेस क्वालिटी भी मैंने चेक की है, तो बेस क्वालिटी भी इसमें काफ़ी अच्छी मिल रही है, नो डाउट काफ़ी अच्छा हेडफोन है। तो जो है ना साउंड और बेस क्वालिटी वो तो काफ़ी अच्छी मिल रही है। तो मैं अभी जो है ना माइक को टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। मैं माइक का आपको बताता हूँ इसके अंदर जो माइक की क्वालिटी है वो कैसी मिल रही है। ओके दोस्तों, जो मैं अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ वो इसी माइक के साथ कर रहा हूँ हेडफोन के, तो आप लोग सुन सकते हैं कि इसके अंदर जो माइक की क्वालिटी है वो कैसी मिल रही है। नॉइज़ कैंसिलेशन का भी आपको पता चल जाएगा इसी में, जो भी अभी हम ये मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ये जो मैं क्लिप बना रहा हूँ वो इसी माइक के साथ बना रहा हूँ, तो आप लोग सुन सकते हैं इसके अंदर जो क्वालिटी है वो कैसी मिल रही है माइक की। ओके दोस्तों, तो आपको कैसा लगा ये हेडफोन? लुकिंग वाइज तो काफ़ी अच्छा है, और जो साउंड क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी मिल रही है। माइक तो मैंने अभी सुनी थी रिकॉर्ड करके अपनी ही, तो मुझे इसके अंदर जो माइक की क्वालिटी है वो तो बहुत अच्छी लगी है। तो अगर तो आपको अच्छा लगा हेडफोन और आप बाय करना चाहते हैं, तो कॉन्टैक्ट नंबर और शॉप का एड्रेस आपकी स्क्रीन के सामने पहले से ही आ रहा होगा, तो कॉन्टैक्ट करके इसको बाय कर सकते हैं। अगर तो वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।